સુરતના ઉમરવાડા જન્નતિબાગ વિસ્તારમાં ત્રણસો જેટલા પરિવાર ડ્રેનેજની સમસ્યાને લઈને પાલિકાની કચેરીએ રજૂઆત કરી છે વર્ષ બે હજાર એકવીસમાં ડિમોલેશન વખતે ડ્રેનેજ લાઇન તૂટી ગઈ હતી સુરતના ઉમરવાડા બાગ વિસ્તારમાં ત્રણસો જેટલા પરિવાર રહેતા આવ્યા છે અહીં વર્ષ બે હજાર એકવીસની સાલમાં સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા ડિમોલેશનની કામગીરી હાથ ધરવામાં આવી હતી તે સમયે સ્થાનિક વિસ્તારમાં ડ્રેનેજની લાઇન તૂટી ગઈ હતી ત્યારથી આજ દિન સુધી બાગ વિસ્તારમાં ત્રણસો જેટલા પરિવારો ડ્રેનેજની સમસ્યાના કારણે હેરાન પરેશાન થઈ ગયા છે આજે સ્થાનિક આગેવાન નુરુ ચાઇનીઝની આગેવાની હેઠળ સ્થાનિકો દ્વારા ડ્રેનેજની નવી લાઇન નાખી આપવા પાલિકા તંત્ર લેખિત રજૂઆત કરી હતી હવે જોવાનું એ રહ્યું કે પાલિકા તંત્ર આ નવી ડ્રેનેજ નાખવા મંજૂરી આપશે કે કેમ કેમેરામેન હકીમ શેખ સાથે વસીમ હાસમી રિપોર્ટ આઝાદ ન્યૂઝ સુરત મેરા નામ નુરુ ચાઇનીઝ નુરુ સમસ્યા ક્યાં લેકર આપકે પાસ આયે ઓર કા આયે હો આજ હમ નિમ્બાઈ ઝોન કે અંદર પહોંચે હે जन्नती बाग में 2021 के अंदर रेलवे के अंदर कुछ मकानात डेमोनेशन हुए थे और वहाँ पर कई बुलडोजर जीसीबी ये सब तोड़ने के लिए जब घूसे थे तो उसके कारण डेमोनेशन हो तो गया है बेहतरीन तरीके से पन वहाँ पर जो डैमेज लाइन थी वो टूट गई है कई टूट गई है कई सलिया उसका डिबेंड हो गया गाड़ियों के पावरफुल जो गाड़ी होती है ना उसके दबान के कारण और वहाँ 2021 से लेके अभी तक के और ड्रेनेज की समस्या बहुत लगातार चल रही थी फिर यहाँ के कई लोग मेरे पास में पहुँचे और नूरू भाई कि हमारे उधर ऐसी समस्या है बहुत लोग आके बोले यहाँ पर जिग गए हैं बोले और हमने सुना है कि आप बहुत बेहतरीन तरीके से काम करते हो और आपकी रजूआत होती है और अधिकारी भी सुनते हैं और फिर मैं सब ये लोगों को लेके कर यहाँ पर आज पहुँचाऊँ निम्बा जून के अंदर जो अधिकारी श्री ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है और एडवांस में भी बहुत सब चीज़ें बताई है कि मेडिकल क्लेम का कहा उन्होंने यहाँ के लिए कि अगर आपका हेल्थ सेंटर दूर होगा तो नूरू भाई को कहना या फिर निम्बाइ जोन के अंदर आके मुझसे रजुवात करना मैं आपको हर चीज़ की वहाँ सुविधा करवा दूँगा और उन्होंने भागीदारी दी है कि मैं जल्द से जल्द ड्रेमिज लाइन का नए नाम से लाइन डलवा दूँगा और हमारे अधिकारी श्री गणेशवाला साहब ने भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और हमारे साहब जो निम्बात जोन के हैं उन्होंने भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और यहाँ के आरोग्य अधिकारी श्री ने भी बहुत अच्छी तरह से कहा है कि आपको कोई भी समस्या हो गटर से ले तो आपको फिर को कचरे तक के कचरे का कोई भी होगा तो मुझे फ़ोन कीजिएगा इन्फॉर्म कीजिएगा अधिकारी श्री ने कहा है आरोग्य अधिकारी ने और हमारे गणेशवाला साहब ने बहुत बेहतरीन कल के दिन पर हमें बहुत अच्छा कहा और आज भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है और जल्द से जल्द काम होगा और मैं दूसरा एक मैसेज देना चाहूँगा पूरे सूरत वासियों के लिए कहीं पे भी आपको समस्या हो तो मुझसे मिलिए मेरा नाम नूरू चैनी से मेरा मोबाइल नंबर पंचानु सौ बहत्तर चार पंचोत्तर कुछ भी आपको समस्या हो तो मुझे बिंदास फ़ोन कीजिएगा क्योंकि एक देश के अंदर एक मुहिम अपने को छेड़ना है जो कहीं बीता हुआ कल हो चुका है उसका कोई ठिकाना नही। तो को नहीं अब अपने को नई दिशा और नए लोगों को लेके आज निराकरण करना पूरे सूरत शहर को जय हिंद जय भारत मेरा नाम सुफ्याल शेख है मैं कहाँ पर आए और क्या समस्या लेके आए हम जोन ऑफिस आए लिम्बाई जोन ऑफिस हमारी समस्या ये है कि हमारे जन्नती बाग विस्तार के अंदर ना ही कोई गटर लाइन सही है ना गटर लाइन की व्यवस्था है कुछ भी नहीं है मतलब छोटे छोटे बच्चे और वगैरह वगैरह मतलब बीमारी की बहुत डर है कि क्या कई बच्चे बीमार ना हो जाइए है वो है फिर वगैरह बरसात का भी महीना शुरू हो रहा है तो हमारी एक रिक्वेस्ट दी गई जो हमारी जो प्रॉब्लम है जो हमारी उसको समस्या है वो हमारे हल कर दे आपके विस्तार में कॉरपोरेटर या कोई विजिट मारता आता है, है फिलहाल अभी तक तो कोई नहीं आया नूरू भाई आए हमारी हेल्प के लिए तो नूरु भाई के साथ हम इधर आए हैं साहिब से एक कैसा रिस्पांस मिला क्या बोल रहे उन्होंने हमको बोले है कि आपका काम हो जाएगा इन मतलब पूरा हो जाएगा तो अभी देखो अभी

બુડામાં મોતા બધાય પરેશાન છે એ લાગે છે તમને આ જનવારો કે બહાર એ અમને બીક લાગે છે અમે આવ્યા છે મદદ તમે આ અમારી આ બધી અમારી પરેશાની છે ડેમેજ લાઈન છે અમે બહુ પરેશાન છે સાહેબે અમે